नमस्कार, मैं संगीता आप सभी भाई बहनों का स्वागत करती हूँ जीवन जीवन चैनल पे। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे। अभी के समय में अगर कोई छोटी मोटी तकलीफ हो जाए तो डॉक्टर के यहाँ जाना बहुत ही मुश्किल है। तो क्यों ना हम छोटी मोटी परेशानियों का, बीमारियों का इलाज हम स्वयं ही घर में करें। लेकिन ये कैसे कर सकते हैं? जब तक कि हमें जानकारी नहीं होगी हम कर ही नहीं सकते हैं। एक पहले का समय था जबकि लोग बहुत सारे बीमारियों का इलाज घर में ही कर लेते थे क्योंकि उनको पता होता था। लेकिन जैसे जैसे हम लोग डॉक्टर के ऊपर निर्भर होते चले गए वैसे वैसे अपने घर के जो चीज़ें हैं उसे भूलते चले गए। तो अभी का वही समय है, हम डॉक्टर के पास ना जाकर हम घर में ही अपने इलाज को कर सके। वैसे भी डॉक्टर के पास जाना अभी संभव भी नहीं है। और इस समय में अगर किसी को खांसी हो जाए, सर्दी हो जाए तो एक डर भी बना रहता है कि कहीं ये कोरोना का लक्षण तो नहीं है। और कोरोना से बचने के लिए जो कुछ करना चाहिए, जैसे डिस्टेंस बना के रखना, हाथों की साफ सफाई करना, मास्क लगाना, ये सब तो करना ही है। और इसके साथ अगर हम घरेलू इलाज के ऊपर ध्यान दें, उससे हम अपने आप को ठीक कर लें तो फिर क्या कहना। तो चलिए आज मैं आपको कुछ उपाय बताऊंगी जिससे कि सर्दी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आप इसे अपनाकर देख सकते हैं। सबसे पहले तो ध्यान रखें कि इस समय में आप हल्का गर्म पानी ही पिए, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना पिए तो अच्छा है। अब चलिए जानते हैं खांसी ठीक करने के क्या क्या उपाय हैं। पहला है सुबह खाली पेट 8 से 10 तुलसी पत्ता ले लें, उसका रस निकाल लें और अदरक का रस वो भी डाल दें और शहद, इन तीनों को मिला के 1 बड़ा चम्मच होना चाहिए। तीनों मिक्स कर लें और उसे आप पी लें। और उसे पीने के बाद आपको आधे घंटे तक कुछ भी नहीं लेना है, ना तो खाना है ना पीना है। इससे भी आपकी खांसी बिल्कुल ठीक होने लग जाएगी। आप चाहें तो इसे 2 बार ले सकते हैं, एक सुबह और एक रात में सोते समय में। 2 बार काफ़ी है। और अगर बच्चे को देना है तो बच्चे को जरा सा देना है, इतना सा चटाना है, ज़्यादा नहीं देना है। और बड़ों के लिए 1 चम्मच। दूसरा है आप 10 काली मिर्च ले लें और उसके आधे यानी कि 5 लौंग ले लें। लौंग में फूल वाली लौंग होनी चाहिए। और दोनों को थोड़ा सा कढ़ाई में सेक लें हल्का सा और उसे दरदरा, उसे खलबट्टे में दरदरा कर लें, या फिर हो सके तो चकला बेलन हो तो उस पर भी कर सकते हैं। और 1 टुकड़ा इतना बड़ा अदरक ले लें, उसे छीलकर धो लें। उसे भी आप चाहें तो हल्का सा सेक सकते हैं, ज़्यादा नहीं सेकना है, एकदम हल्का। और उससे आप रस निकाल लें और इन तीनों को मिक्स कर दें। और उसमें 1 चुटकी हल्दी, 1 चुटकी सेंधा नमक, ये भी मिक्स कर दें और 1 बड़ा चम्मच शहद डाल दें। और इन सबको मिक्स करके आप सुबह में खाली पेट ले लें इसे। और अगर बच्चे को दे रहे हैं तो बच्चे को थोड़ी सी ही देनी है, ज़्यादा नहीं देनी है। और इसे लेने के बाद सुबह में कम से कम आधा घंटा तक आपको कुछ भी नहीं लेना है, ना तो खाना है ना तो पानी पीना है। और आप चाहें तो इसे रात में भी ले सकते हैं। ये बहुत ही जल्दी खांसी को ठीक कर देता है, आप इसे अपना कर देखिए। उसके बाद तीसरा है 3-4 कली आप लहसुन ले लें। अगर देसी लहसुन हो तो बहुत ही अच्छा है, और नहीं तो फिर आपके पास जो है वही ले लें। और 2 चम्मच सरसों का तेल डाल दें और इसे गरम कर लें। और गर्म करने के बाद आप जितना बर्दाश्त कर सकते हैं हाथों में लेकर उसे, लहसुन को थोड़ा सा हाथ से ही उसमें दबा दे ताकि उसका रस उसमें आ जाए तेल में। और उस तेल को आप अपने गर्दन में, नाक के ऊपर, उसके बाद में पाँव के तलवे में अच्छी तरह से मालिश करें। और उस तेल को आप चाहें तो 2-2 बूंद दोनों नाक में भी ले सकते हैं। तो इससे देखिए कि बहुत ही अधिक फायदा होता है। और पाँव में तेल लगाने के बाद आप कोई पतला सा कॉटन का सॉक्स पहन के सो जाइए। इससे आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी।
और कई बार तो इतना थकान सा लगता है कि उठने की इच्छा नहीं होती, तब भी आप इसे करके देख सकते हैं। ये लहसुन और तेल वाला तो बहुत ही चमत्कारिक फायदा करता है। आप इसे करके देख ही सकते हैं। और घरेलू जानकारी होनी चाहिए। आज के समय में हर किसी के पास इन सब चीज़ों की जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है, ताकि हम बीमार ना रहें और डॉक्टर के भरोसे ना रहें, हम अपना इलाज स्वयं ही कर सकें। आप भी इसे अपनाइए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।